जय श्री राम। सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली एनसीआर को एक आदेश जारी किया कि आवारा कुत्तों को हटाकर शेल्टर होम भेजा जाए। इससे दो पक्षों में विवाद हो गया। एक पक्ष कह रहा है ये निर्णय सही है और एक पक्ष कह रहा है ये निर्णय गलत है। जो डॉग लवर है वो सड़कों पर उतर आए और सुप्रीम कोर्ट से ये आदेश वापस लेने की मांग करने लगे। सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला बच्चों, बुजुर्गों और महिलाओं की सुरक्षा के लिए लिया गया जो आए दिन रेबीज जैसी खतरनाक बीमारी के शिकार हो रहे हैं। अगर हम 2023 में कुत्तों के काटने के मामले की बात करें तो 2023 में 30 लाख कुत्तों के काटने के मामले आए और 2024 में 37 लाख कुत्तों के काटने के मामले सामने आए। अब आप कमेंट करके जरूर बताएं कि निर्णय सही है या गलत।